आज हमारे पास आया है मार्वल कटर CM4 ऐसे मॉडल है ये। एंड इसका आर्मेचर फील्ड कॉइल दोनों जला हुआ है। इसी कंडीशन देख सकते हैं फील्ड कॉइल की आप पूरी जल चुकी है। इसको रिपेयरिंग करने में 700 रुपये समथिंग का खर्चा आएगा। इसको रिपेयरिंग करते हैं। ये देखिए रिपेयरिंग हो चुका है इसका बढ़िया। स्विच ऑन करते हैं इसका। साउंड देख सकते हैं बहुत बेहतरीन आ रहा है इसका और ब्लिंक भी नहीं कर रहा है इसका, चिंगारी नहीं फेंक रहा है ज़्यादा और साउंड भी बढ़िया आ रहा है। ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। धन्यवाद।